हाय दोस्तों, गुड इवनिंग। आज क्वारंटाइन का चौथा दिन है। मैं आज आपको दिखाने जा रहा हूं पालक बनाना स्मूथी। उसके लिए आपको लेना है एक बंच ऑफ पालक, करीबन 20 पत्ते हैं, 2 बनाना, आपके पास हनी घर में अवेलेबल होगा। ये डेट सिरप है। अगर आपके पास डेट सिरप नहीं है तो आप डेट्स भी डाल सकते हो बीज निकाल के। और हमको मिल्क चाहिए। हम बनाते हैं पालक बनाना स्मूथी। पहले हम पालक को एक जार में डाल देंगे। ये मेरे पास स्मूथी जार है। इसको आप कट करके भी डाल सकते हो और ऐसे भी डाल सकते हो, क्योंकि ऐसे ही उसका स्मूथी बनने वाला है। बनाना, इसमें हम हनी डालेंगे, 1 स्पून हनी। शुगर ऐड नहीं करना है, आप शुगर भी ऐड कर सकते हो अगर हनी नहीं है तो, बट ये नेचुरल टेस्ट के लिए अच्छा रहता है। डेट सिरप, 2 स्पून डेट सिरप। डेट सिरप की वजह से आपको फुल ऑफ आयरन मिलेगा और टेस्ट भी अच्छा रहेगा। दो कप मिल्क। आप फ्रेश मिल्क भी यूज कर सकते हो घर पे अगर है तो। मेरे पास लॉन्ग लाइफ अवेलेबल है। और ये हमारा स्मूदी तैयार हो गया। आप देख सकते हो उसका ग्रीन कलर। अभी हम इसको ग्लास में निकालेंगे। डिलीशियस एंड हेल्दी। थैंक यू।